आप देख सकते हैं प्रॉपर घूम रहा है। तो अभी इस कपड़े में मैं हल्का सा पेट्रोल लेके आया हूँ और देखता हूँ क्या है। चलो सेल्फ मारो। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी चैनल। आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि मेरी गाड़ी स्क्रैप कंडीशन में हो गई है। मैंने सबको बताया था कि नीचे से टकराई थी, इसका होस पाइप निकल गया था रेडिएटर का, जिससे गाड़ी ओवरहीट हो गई और ओवरहीट होने से ही गाड़ी एक बार बंद हुई तो दोबारा चालू नहीं हो पा रही है। और इसकी बैटरी इतनी ज़्यादा डिस्चार्ज हो गई कि फिर दोबारा ये सेल्फ नहीं ले पाई। तो मैं बैटरी अभी लेके आया हूँ और चलिए एक बार इसको अब आपके सामने स्टार्ट करके देखता हूँ। पूरी प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। आप सभी को पता है कि गाड़ी अगर एक बार ओवरहीट हो जाती है तो फिर उसमें थोड़ा दिक्कत हो जाती है। अगर मान के चलिए ज़्यादा ओवरहीट हो गई तो ये पीछे से खुल रहा है और साइड से नहीं खुल रहे हैं, क्योंकि यहाँ बहुत छोटे छोटे बच्चे रहते हैं जो कुछ की है उसमें कुछ डाल दिए होंगे, तो उस वजह से साइड से दरवाजे नहीं खुल रहे हैं। तो ये मेरी बैटरी है जो कि अभी आप देख सकते हैं। अगर ये ग्रीन कंडीशन में है तो फुल चार्ज में है, यहाँ पे लिखा है। तो ये ग्रीन कंडीशन में मतलब फुल चार्ज है। तो इसको लेके चलते हैं और एक एक प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि स्टार्ट करने से पहले आपको क्या क्या चीज़ देखना है। सबसे पहले इसकी बैटरी लगाते हैं, इसमें बोनट खोलते हैं और इसकी बैटरी लगाते हैं, फिर आगे का आपको प्रोसेस दिखाते हैं। तो दरवाज़ा मैंने खोल लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं कार का इंटरकूलर रखा है। इंटरकूलर मैंने क्यों रखा, क्योंकि मैंने सोचा था इसमें पानी वगैरह ना चला गया हो, जिस वजह से थोड़ा गाड़ी दिक्कत कर रही हो। तो इसमें क्या है, एकदम से अच्छी एयर जाए और गाड़ी थोड़ा जल्दी स्टार्ट हो। तो इसका बोनट सबसे पहले खोलते हैं। बोनट खुल गया है और चलते हैं इंजन बे की ओर। यहाँ से आप देख सकते हैं इसका मैंने एयर फिल्टर बॉक्स से कनेक्शन भी निकाल दिया है, यहाँ से इंटरकूलर निकाल दिया है। अब क्या बचा है, इसमें क्या क्या चीज़ मुझे चेक करना है। तो सबसे पहले इसमें बैटरी इंस्टॉल करते हैं, इसके बाद क्या क्या चीज़ स्टार्ट करने से पहले हमें देखनी है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो बैटरी का कनेक्शन मैंने कर दिया है और चलिए अब चाबी लगाते हैं और देखते हैं कि उसमें करंट आया कि नहीं। इसके लिए कॉकपिट में जाना पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं इग्निशन ऑन हो चुका है। और यहाँ पे एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि इसमें जो है हीटर की भी लाइट आ रही है, मतलब इधर से जो भी है पूरा कनेक्शन ओके है। तो देख सकते हैं हीटर की लाइट, टेम्परेचर की लाइट, ऑयल की लाइट, बैटरी की लाइट, इन सब चीज़ों की लाइट आ रही है, मतलब इधर सब कुछ ओके है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इंजन वे की ओर अभी इसको मैं कर देता हूँ ऑफ। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले चेक करना होगा कि हमारे जो फ्यूल पंप है, डीजल पंप है, इस पे ये पूरा टाइट है कि नहीं। इसका ये पंप होता है तो ये टाइट है कि नहीं, इसको हम देख लेंगे। तो ये प्रॉपर तरीके से टाइट है, मतलब एकदम परफेक्ट है। ये देख लेंगे कि इसमें कूलेंट पानी वगैरह कुछ भी है कि नहीं। तो अभी ये सूखा दिख रहा है। स्टार्ट करने से पहले मैंने इसमें पानी कर दिया है फुल, ये आप देख सकते हैं पानी इस पर मैंने फुल कर दिया। कूलेंट तो है नहीं क्योंकि पूरा इंजन बाहर फेंक चुका था कूलेंट को। कूलेंट के बाद हम ऑयल लेवल चेक कर लेंगे। तो ऑयल आप देख सकते हैं, ऑयल इसमें दिख रहा है, मतलब ऑयल है। और इसको अब डाल देते हैं वापस अंदर। यहाँ पे पंप चेक कर लिए और इग्निशन चालू करने पे इसमें थोड़ा सा साउंड आता है, किड़किड़ किड़किड़ टाइप, वो आना चाहिए, वो भी आ रहा है। और साथ में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है ECU का, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा है रेडिएटर ECU रिले कॉइल। तो इसका ये फ्यूज है, इसको भी मैंने चेक किया था तो ये सही था। ये 5 एम्पियर का होता है। तो इसको आप चेक कर लें अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, क्योंकि इससे अगर इसको निकाल देंगे तो आपका जो फ्यूल पंप है वो ऑन नहीं होगा और फिर आपकी गाड़ी में जो फ्यूल की सप्लाई है वो होगी नहीं। तो उस चीज़ को भी मैंने चेक कर लिया। अब मेन काम क्या बचा है, अब इसको गाड़ी को स्टार्ट करना बाकी है। स्टेप बाय स्टेप ये सब चीज़ आपको चेक करना होता है। ये फ्यूज़ तो बहुत ही ज़रूरी है, हालांकि ये फ्यूज़ इतना जल्दी कभी ख़राब होता नहीं है। ये 5 एम्पियर वाला यहाँ पे आप गौर से देख लीजिए, ये इस साइड वाले फ्यूज बॉक्स में रहता है। इंटरकूलर मैंने अभी निकाला है, तो यहाँ से टर्बो का कोई कनेक्शन है नहीं, केवल यहाँ से एयर जाएगी, जो भी जाएगी करेंगे। अगर हो जाती है तो अच्छी बात है। और क्या बिहेव करती है सब आपके सामने इसी वीडियो में रहेगा, पूरा ट्रांसपेरेंट, किसी भी प्रकार का कुछ वो नहीं रहेगा कि मैं अपने आगे करूँ। एक बार इसको स्टार्ट करते हैं आपके सामने। तो चलो चाबी ऑन करो। हाँ रुकना थोड़ा, देख सकते हैं यहाँ से साउंड प्रॉपर आ रहा है और बंद भी हो गया टाइम के साथ। वहाँ हीटर की लाइट आ रही है, मतलब हीटर प्लग सही है। चलो सेल्फ दबाओ अच्छे से पूरा दबाते रहो। ये आप देख सकते हैं प्रॉपर घूम रहा है। हाँ
देख सकते हैं किस प्रकार का बिहेव कर रहा है इंजन। और छोड़ो छोड़ो संग्राम। तो आप देख सकते हैं लगभग 2 क्रैंक हमने किया, लेकिन इसके बावजूद भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और ऐसे में क्या है, बैटरी भी डिस्चार्ज हो जाएगी अगर इसको हम ज़्यादा मतलब लॉन्ग सेल्फ यूज करते रहेंगे। तो एक बार और ट्राई करते हैं, करो। रुक जाओ। देख सकते हैं 3 क्रैंक पूरा कंप्लीट हो चुके हैं। लंबे लंबे क्रैंक हम मार रहे हैं, इसके बावजूद भी कार स्टार्ट नहीं हो रही है। मतलब इसके इंजन में क्या है, कंप्रेशन वीक कर रहा है, कहीं ना कहीं से हेड गैस्केट फट गई होगी, इस वजह से थोड़ा ऐसे कर रहा है। इसीलिए मैं बोल रहा था कि इसका इंजन एकदम से गया हुआ है। लेकिन आप लोगों की डिमांड थी कि एक बार इसको आप स्टार्ट करके दिखाइए, मतलब बैटरी लगा के दिखाइए स्टार्ट होती है कि नहीं। वही मैं कर रहा हूँ। एक बार और लो सेल्फ। सुनो, चाबी बंद करके चालू करो। हाँ अभी रुकना। हाँ हाँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जब मैं हाथ लगा रहा हूँ कितना भयानक गैस बना रही है गाड़ी, और सीधे पूरा धुआं के रूप में बाहर निकल रहा है। एक बार मैं और आपको करके दिखाता हूँ। चाबी बंद करो, चालू। हाँ रुको। पूरी तरीके से मैं ट्राई कर रहा हूँ कि किसी भी प्रकार ये स्टार्ट हो। देखता हूँ क्या दिक्कत है। और चलो मारो, सेल्फ मारो। अभी देखिए मैं इसमें क्या हूँ, ये देखिए। बंद कर दो, बंद कर दो। लगभग 4-5 क्रैंक पूरे हो चुके हैं, इसके बावजूद भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। मतलब इसके इंजन से पूरा जो गैस है वो बाहर निकल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेडिएटर का कैप मैंने बंद किया है, तो यहाँ से पूरी गैस इसमें ट्रांसफर हो रही है और फिर यहाँ से निकल रही है, तो पूरा कंप्रेशन इसका बाहर आ रहा है। इस वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। अब एक काम और करते हैं, हम थोड़ा इसमें पेट्रोल सूंघा के देखते हैं। तो पेट्रोल सूंघाने पे क्या असर होता है वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं एग्जॉस्ट से पूरा पानी निकल रहा है। तो पता नहीं क्यों एग्जॉस्ट से पानी क्यों निकल रहा है। क्रैंकिंग करते हैं तो इधर से इस तरह का पानी निकलता है। मतलब पानी गाड़ी में बहुत ज़्यादा आ चुका है, इस वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। इसका इंजन फेल हो चुका है। अब इसमें हल्का सा हम पेट्रोल सूंघाते हैं और फिर देखते हैं ये क्या बिहेव करती है। तो अभी इस कपड़े में मैं हल्का सा पेट्रोल लेके आया हूँ और देखता हूँ क्या है। चलो सेल्फ मारो। ये देखिए सेल्फ इसमें से फंस रहा, मतलब इंजन जाम हो रहा है। दोबारा मारो। हाँ हाँ फिर से। हाँ बंद करो, बंद करो, बंद करो।
दोबारा मारो, दोबारा मारो संग्राम, दोबारा मारो। कोई बिहेव नहीं है। बंद करो, बंद करो, बंद करो, बैटरी उतर जाएगी। हाँ, ये आप देख सकते हैं नीचे से भी धुआं छोड़ रहा है और यहाँ से तो धुआं निकाल ही रहा है। तो आप सब लोगों की डिमांड से मैंने ये भी करके आपको दिखा दिया कि अब आप देख सकते हैं कि इसका इंजन किस कंडीशन में आ चुका है। इसको रिपेयर करवाना भी सही नहीं है, क्योंकि मैंने इसके हेड को अभी रिसेंटली रिपेयर करवाया था, तो हेड तो एकदम से ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मैंने उसकी रीसरफेसिंग करवाई थी। और ब्लॉक में मैं आपको बता दूं, पिस्टन वगैरह अगर पकड़ लिया है, उस पर मैंने स्लिप डलवाया था आज से लगभग 1-1.5 साल पहले, तो ब्लॉक भी अब किसी काम का नहीं है। तो मैं देखता हूँ कि आगे चल के इसमें क्या करूँगा। बाकी अगर आप लोग इतने मेरे सब्सक्राइबर हैं, अगर आप लोग की नज़र में कहीं भी सेकंड हैंड अच्छे कंडीशन का इंजन मिल रहा है, TDI ही, क्योंकि क्वार्टर जेट अगर मैं इसमें डालता हूँ तो फिर उसके लिए वायरिंग इश्यू बहुत कुछ चेंज करना पड़ेगा। तो TDI अगर इंजन मिलता है सही रेट में तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट में बता सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और आप लोगों की डिमांड पे एक बार इस गाड़ी को मैं फिर से बनाऊंगा। गाड़ी यहाँ से धुआं फेंक रही है क्योंकि गैस बना रही है बहुत तेज़ी से, तो कोई मतलब है नहीं अब इसको क्रैंक करने से। तो आप लोगों ने सब कुछ देख ही लिया। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।